डॉक्टर उर्मिलेश के सहपाठी डॉक्टर अशोक चक्रधर ने उनके बारे में एक जगह बहुत सुंदर शब्दों में लिखा है कि डॉक्टर उर्मिलेश की रचनाओं में वर्णित समाज की अनुगूंजों में हर तबका है। उनका प्रत्येक काव्यलोक हम सबका है। उसमें उर से निकलने वाली प्रकाश की उर्मियों से बनी अनुभवजन अनुगूंजों की मालाएं हैं। इसमें लेश मात्र भी संदेह नहीं है। सच भी है, राष्ट्र की हर दुखती रग पर उन्होंने हाथ रखा है, चाहे वो सांप्रदायिक दंगे हों या पोलियो उन्मूलन। हर जगह उन्हें उम्मीद की किरण दिखाई देती है। पानी में पांव डाल के जमकर हिलाइए, इस झील के नसीब में हरकत तो लाइए। अब शम्मा जलाने का मौसम नहीं रहा, इन आंधियों में तेज मशालें जलाइए। कामना है फूलों में नई उमंग हो, चमन हमारा सदा खुश रंग हो। डाली डाली गंध का नया प्रसंग हो, पंख कटा कोई ना यहाँ विहंग हो। ना ही कोई भौरा यहाँ अंग भंग हो, ना ही कोई तितली कटी पतंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। पोलियो बीमारी नहीं अभिशाप है, बड़ी बड़ी महामारियों का बाप है। आजीवन जीने वाला पश्चाताप है, इसका जन्म लेना महापाप है। पोलियो से जो खबरदार नहीं है, अरे बच्चे जनने का हकदार नहीं है। ऐसे मूर्ख का ना दुनिया में संग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। पोलियो ग्रसे बच्चे क्या नाम जिएंगे, जिंदगी हमेशा ही गुलाम जिएंगे। कभी नहीं जीवन संग्राम जिएंगे, हीन भावना वे अविराम जिएंगे। कैसे शादी होगी, कैसे फूल खिलेंगे, अरे कैसे होली ईद पर गले मिलेंगे। जिंदगी वो क्या जो जिंदगी से तंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। बच्चे जो खुदा का प्रतिरूप होते हैं, धरती पे मन के जो भूप होते हैं। जाड़ों में जो गुनगुनी धूप होते हैं, गर्मियों में छाया जो अनूप होते हैं। उनकी जो हिफाजत करते नहीं, उनकी हिफाजत जो करते नहीं, वे खुदा की इबादत करते नहीं। क्यों ना खुदा उनकी भूलों पे दंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। पोलियो का रोग बड़ा बलवान है, इसके आदि का नहीं अवसान है। और रोगों का तो संभव निदान है, पोलियो तो जिंदा मौत के समान है। नामर्दी की पाल के गलत फहमियां, अरे बच्चों को थमा दी हमने बैसाखियां। क्यों ना हमारा नसीब बदरंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब भी समय है थोड़ा जाग जाओ तुम, दूध मुंगे बच्चों पे तरस खाओ तुम। सारी भ्रांतियों के पर्दे हटाओ तुम, रोशनी में आओ रोशनी दिखाओ तुम। अब के पोलियो बूथ पे जाना जरूर, अरे बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिलाना जरूर, ताकि हर बच्चा स्वस्थ और दबंग हो। आओ पोलियो से खुले आम जंग हो। अब कोई बचपन ना अपंग हो, आओ पोलियो से खुले आम जंग हो।
नजर बदली मगर हमको नजारों को बदलना है, न देती गंध जो अब उन बहारों को बदलना है। समय की हर चुनौती को हमें स्वीकार करना है, गलत धारा बहाएं उन किनारों को बदलना है। एक कविता मैं सुना रहा हूँ एक विशेष संदर्भ को लेते हुए। अक्सर हम लोग कहते हैं हमारे देश के नेता बहुत ज़्यादा भ्रष्ट हैं, दुराचारी हैं, बहुत घोटालेबाज हैं, लेकिन इस सब का दोष हम नेताओं को नहीं दे सकते। दोषी कौन है आखिर? मैं इस पर प्रकाश डालते हुए कुछ पंक्तियां पढ़ रहा हूं। सब कहते हैं नेता भ्रष्ट हो गए, सत्ता पाके और भी कष्ट हो गए, गांधी के वे सपने अदृष्ट हो गए, आदर्शों के बिंब सब नष्ट हो गए, किंतु ऐसा कहते हम भूल रहे हैं। अरे भूल अपनी क्यों ना कबूल रहे हैं, सारी बुराई के सूत्रधार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं, सारी बुराई के सूत्रधार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। वोट जो हमारा मूल अधिकार है, आजादी का कीमती जो उपहार है, वोट जो हमारी शक्ति का प्रसार है, लोकतंत्र का जो एक पहरेदार है, उस वोट का ना अर्थ जान सके हम, अरे मूल्य उसका ना पहचान सके हम, अपनी ही गोली के शिकार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं, सारी बुराई के सूत्रधार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। पुरखे हमारे वरदान दे गए, हमको हमारा संविधान दे गए, आजादी का सोनिल विहान दे गए, हाथों में हमारे हिंदुस्तान दे गए, हम उन्हें वो हिंदुस्तान कैसा कर दिया, हम उन्हें वो हिंदुस्तान कैसा कर दिया, भ्रष्ट और दुष्ट नेताओं से भर दिया, उन पुरखों के गुनहगार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। हम जाट हैं तो जाट को जिताएंगे, जाट वो हैं तो पंडित को हराएंगे, मुल्ला हैं तो मुल्ला के नारे लगाएंगे, हिंदू हैं तो हिंदुत्व के गुण गाएंगे। कभी हम नोटों कंबलों पे टिक गए, अरे कभी हम चंद बोतलों पे बिक गए, आदमी नहीं है कारोबार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। कभी सपा में तो कभी बसपा में हैं, कभी भाजपा में कभी सजपा में हैं, कभी कांग्रेस कभी माकपा में हैं, यानी जहां भी हैं हम तो नफा में हैं, कभी ठंडी हवा कभी तेज लू है हम, अरे नेताओं से बड़े दल बदलू है हम, हर पार्टी के चाटुकार हम हैं, दे भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं, भ्रष्टों को जिता के हम फूल जाते हैं, कीर मिची गेंद जैसे उल जाते हैं, नारोवादों के झूलों पे झूल जाते हैं, इमरजेंसी तक को भूल जाते हैं, हम उन्हें वो फोर्स कांड साफ कर दिया, शेयर घोटाले को भी माफ कर दिया, बड़े क्षमाशील उदार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं, सारी बुराई के सूत्रधार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। अंतिम बात कि जाने कब तक हम सोते रहेंगे, हाथों को कटा कटा के रोते रहेंगे, जाने कब तक हम ढोते रहेंगे, भ्रष्ट शासन के बीज बोते रहेंगे, उठे अब देशभक्ति का प्रमाण देंगे, देशभक्तों को ही वोट को मूल्यवान देंगे, क्योंकि देशभक्तों की पुकार हम हैं।
भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं, सारी बुराई के सूत्रधार हम हैं, भ्रष्ट नेताओं के जिम्मेदार हम हैं। राम हर युग में हमारे थे, हमारे हैं मगर क्या कहें, क्यों हम न हो पाए अभी तक राम के। राम लीलाएं हमारी चेतना से दूर, आंखों तक रही सीमित, मारते हर साल रावण को मगर हर साल कर लेते उसे जीवित। एक लंका रोज बसती है हमारे जहन में, आजकल हम सब निमंत्रण हैं किसी संग्राम के, हम न हो पाए अभी तक राम के। परिंदों के यहाँ फिरका परस्ती क्यों नहीं होती, कभी मंदिर पे जा बैठे कभी मस्जिद पे जा बैठे। कि राम मंदिर के गीत गाता रहा जो हो, राम द्रोहियों को गरियाता रहा जो हो, सोए स्वाभिमान को जगाता रहा जो हो, सरयू के दर्द को सुनाता रहा जो हो। आज फिर वही उर्मिलेश कह रहा, एक बात सबसे विशेष कह रहा, सिर्फ मंदिर पे ही न ध्यान दीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। सिर्फ मंदिर पे ही न ध्यान दीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। देश भी तो मंदिर के ही समान है, शहीदों ने किया इसे मुक्तिमान है, इसमें आजादी की देवी का थान है, गणतंत्र के गणेश का विधान है, वंदे मातरम और जन गण मन, ये हमारे देश मंदिर के हैं भजन, इन भजनों का रस खूब पीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। जिस मंदिर को कृष्ण राम ने पूजा, बुद्ध महावीर सत्य नाम ने पूजा, जिसे ग्रंथी पादरी इमाम ने पूजा, हर पूजा रहे तीर्थ धाम ने पूजा, उस मंदिर में दीवारें खड़ी है क्यों, उसकी आरतियां बुझी पड़ी है क्यों, उन्हें जलाने का फिर व्रत कीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। देश का मंदिर आज टूट रहा है, इसका कलश फिर फूट रहा है, शांति का पलास्तर छूट रहा है, इसका सोना विदेश लूट रहा है, आतंक का गौरी ध्वज नोच रहा है, इसे ध्वस्त करने की सोच रहा है, अंधे चौहानों को फिर दृष्टि दीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। प्रांत प्रांत हिंसाएं गुजर रही है, ईंट ईंट इसकी बिखर रही है, दीवार पे दिमक उभर रही है, इसके खंभों से नून झर रही है, छत में विच्छेद हो रहे हैं कितने, सीमाओं पे बारूदी बादल है घने, सर पे कफन फिर बांध लीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। अंदर के हालात हैं और भी बुरे, हर ओर असत्य के जाल हैं पूरे, फूलों वाले हाथों में है चाकू को छुएंगे, सारे भक्ति गीत हो रहे हैं बेसुरे, इसकी पूजा के सारे थाल लिप्त हैं, अंधे महंत घोटालों में लिप्त हैं, ऐसी हालत पे थोड़ा तो पसीजिए, अब देश की विकार सेवा कीजिए। आ गई है कैसी दुर्भाग्य की घड़ी, गंगा जली इसकी प्रदूषित तो पड़ी, भाषाई घंटों में है लड़ाई तगड़ी, धूप बत्ती बनी है दंगों की फुलझड़ी, वक्त आ गया है वाकई तनाव का, शंख बजता है रोज अलगाव का, ऐसी शंख ध्वनि पे ना और रुझिएंगे, अब देश की विकार सेवा कीजिएंगे। उठो देश भक्तों समता की ले कुदाल, ऊंची नीची धरती को पाटो तत्काल, झाड़ झंकड़ों को खोद कर फिलहाल, प्रेम से बजाओ एकता की खड़ताल, ध्यान रहे
मंदिर ये टूट ना पाएंगे, इसकी शिला में कोई लूट ना पाएंगे, इसकी सुरक्षा की शपथ भी दिएंगे, अब देश की विकार सेवा की दिएंगे, सिर्फ मंदिरों पे ही न ध्यान दीजिएंगे, अब देश की विकार सेवा की दिएंगे।